तो चलो दोस्तों, आज मैं दिखाना चाहता हूँ एक स्टूडेंट का टाइपिंग का स्पीड क्या है, स्किल क्या है। तो गणेश, आप टाइपिंग करके दिखा सकते हैं कि आपका टाइपिंग का स्पीड क्या है। बिल्कुल। तो चलिए गणेश, आप स्टार्ट कीजिए। मैं आपको सबको दिखाना चाहता हूँ, अपना दर्शक को, कि हम अपना टाइपिंग का स्पीड कितना आ रहा है। तो लेट्स एंड गो स्टार्ट। तो दोस्तों, आप भी वीडियो पे बने रहें और आपको मैं दिखाना चाहता हूँ दोस्तों कि इनका टाइपिंग का स्पीड क्या आ रही है। आप भी देखिए और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ सामने से, थोड़ा सा नज़दीकी से। दोस्तों आप भी देखिएगा थोड़ा सा। और अभी एक्चुअली क्या है कि झारखंड हाई कोर्ट की वैकेंसी अभी निकली हुई है, जो कि इंग्लिश में 14 WPM का स्पीड मांगी गई है और हिंदी में 30 WPM की स्पीड मांगी गई है। तो दोस्तों आज मैं आपको दिखाना चाहता हूँ लाइव एंड प्रूफ कि बंदे